टर टर करते झिल्ली बस्ती झनझन, म्याऊं म्याऊं रे मोर पियू पियू चातक के गण। उड़ते सोन बलाक आद्र सुख से कर करंदन, घुमड़ घुमड़ घिर मेघ गगन में करते गर्जन। कि वर्षा ऋतु होने पर दार्दू अर्थात मेंढक टर टर करते लगते हैं, और झिल्ली भी एक प्रकार का जीव है जो झनझन करती हुई बजने लगती है। मोर और पपीहे पियू पियू और म्याऊं म्याऊं की ध्वनि करते हुए बोलते हैं। उड़ते सोन बलाक आर्द्र सुख से कर करंदन। सोन बलाक एक बगुले जैसा पक्षी है जो वर्षा के पानी को देखकर बहुत ही खुश होता है। वो भी क्रंदन करने लगता है अर्थात उसे सुख की अनुभूति होती है। घुमड़ घुमड़ घिर मेघ गगन में करते गर्जन। और जो वर्षा ऋतु होने पर आसमान में बादल घुमड़ घुमड़ का गर्जन करते हैं। वर्षा के प्रिय स्वर उर्मे बुनते सम्मोहन। बादलों का गरजना, बिजली का चमकना, ये सब मनुष्य के हृदय में सम्मोहन पैदा करती हैं। पर्ण्यातुर सतकीट विहक करते सुख गायन। और इसमें जो सैकड़ों कीट पतंगे हैं वो सुख का गायन करने लगते हैं, यानी सुख के गीत गाने लगते हैं। मेघों का कोमल तन श्यामल तरुओं से छन, मन में भूखी अलस लालता भरता गोपन। मेघों का कोमल और श्यामल तन, यानी मेघों का कोमल और काला जो तन है वो वृक्षों से छन कर गिरता है। मन में भूखी अलस लालसा भरता गोपन, और जो वो जो वृक्षों से छनता हुआ यानी वृक्षों से गिरता हुआ जल ऐसी ध्वनि उत्पन्न करता है जिससे जो संगीतमय वातावरण बनता है, और इस उस वातावरण से मनुष्य के मन में छिपा हुआ आलस्य जाग जाता है। रिमझिम रिमझिम क्या कुछ कहते बूंदों के सर, रोम सिहर उठते छूते वे भीते अंतर भीतर अंतर। धाराओं पर धाराएं झरती धरती पर, रज के कण कण में तृण तृण की पुलकित पर। की रिमझिम करती हुई बूंदों के स्वर कुछ कहते हैं जो पृथ्वी के भीतर यानी पृथ्वी के अंदर उन बूंदों के स्वर समा जाते हैं। धाराओं पर धाराएं झरती धरती पर, इस पृथ्वी पर वृक्ष की वर्षा की जो धाराएं हैं वो निरंतर पड़ती हैं, और रज के कण कण में तृण तृण की पुलकित पर, और वो धाराएं मिट्टी के कण कण में और घास के प्रत्येक तिनके पर पड़ती हैं। मिट्टी के कण कण में और घास के प्रत्येक तिनके पर, तृण तृण का मतलब क्या है, तिनके तिनके पर पड़ने से वो जो वो गीली हो जाती हैं यानी भीग जाती हैं, और भीगने के कारण उनमें आनंद की लहर दौड़ जाती है। पकड़ बारी की धार झूलता है मेरा मन, आओ रे सब मुझको मुझे घेर कर गाओ सावन। इंद्रधनुष के झूले में झूले मिले मिल सब जन, फिर आए जीवन में सावन मन भावन। इसमें कवि की इच्छा है कि वो वर्षा की धाराओं के साथ झूमे। कवि का मन वर्षा की धाराओं के साथ झूमने को करता है। आओ रे सब मुझे घेर कर गाओ सावन। जिस प्रकार हमारे देहात में वर्षा ऋतु होने पर जिस प्रकार हमारे देहात में वर्षा ऋतु होने पर गांव की महिलाएं गीत गाने लगती हैं, तो उसी प्रकार कवि भी सावन के गीत गाना चाहता है। इंद्रधनुष के झूले में झूले झूले मिल सब जन। कवि कहता है कि हम सभी इंद्रधनुष के झूले में मिलकर झूलें, फिर आए जीवन में सावन मन भावन। और कवि की अभिलाषा है कि मनुष्य के जीवन में यह मन भावन सावन फिर से आए, यानी दोबारा दोबारा से आता रहे।